الحمد لله الملك الحق المبين خاصم الجبارين مدرك الحاربين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين سيدنا المعيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد محموننا الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنكم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسانية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة الناقوية والحيبة الأسكرية على قائم بلا حق اللهم صل على محمد سب ساتھ مل کے امام سمانا کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعلما حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون فقد قال امام زين العابدين عليه الصلاه والسلام بسم الله الرحمن الرحيم الهي عبدك بفنائك مسكينك بفنائك فقيرك بفنائك حاضرين محفل سلام عليكم ورحمه الله وبركاته میری عزیز مائیں بہنیں قران مجید کا 51 نمبر کا سورہ 51 نمبر کا سورہ 56 نمبر کی آیت کو میں نے سلام کلام کے طور پہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے سورہ زاریات کی 56 نمبر کی آیت میں پروردگار عالم یہ ارشاد فرماتا ہے کہ میں نے نہیں پیدا کیا جنات اور انسان کو مگر یہ کہ میری عبادت کے لیے وما خلقت الجن والانس میں انسان اور جنات کو پیدا نہ کرتا الا لیعبدون ورنہ یہ کہ میں نے اپنی عبادت کے لیے ان کو خلق کیا ہے پروردگار عالم نے تخلیق کائنات کا مقصد شہزادی کونین کو قرار دیا یہ کہتے ہوئے کہ لولاک لما خلقت الافلاک میرے حبیب اگر تجھے خلق نہ کرتا تو کائنات کی کسی بھی چیز کو میں پیدا نہ کرتا پھر اس کے بعد کہا کہ لولا خلقت علی لما خلقت کا اگر علی کو خلق نہ کرتا تو میرے حبیب تجھے بھی پیدا نہ کرتا لولا خلقت فاطمہ لما خلقت کما اگر میں فاطمہ کو خلق نہ کرتا تو نہ علی کو خلق کرتا نہ رسول اللہ کو خلق کرتا میری عزیز ماں بہنیں
परवरदिगार आलम ने तखलीक कायनात की वजह जो है वो शहजादी कौनैन को करार दिया, लेकिन यही शहजादी कौनैन अगर बीबी की जिंदगी की इबादत को देखा जाए, अइम्मे मासूमीन अलैहिस्सलाम की जिंदगी की इबादत को देखा जाए, सूरह ज़ारियात की 56 नंबर की आयत में खुदा ये कहता है मैंने नहीं पैदा किया जिन्नात और इंसान को मगर ये कि मेरी इबादत के लिए, जहां पे इबादत की बात आए इबादत करने वाले को आबिद कहते हैं लेकिन इबादत करने वाले की जीनत को ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं, सजदा करने वाले को जो इंसान अपनी जिंदगी में ये उसूल बना ले नेमत मिले तो शुक्र का सजदा करे, लेकिन सजदा करने वालों के सरदार को सैयद साजदीन कहा जाता है। अजीजों आज उस इमाम की विलादत का दिन है कि अभी हम इंशाअल्लाह इमाम ज़ैनुल आबिदीन की जिंदगी के कुछ अहम तरीन पहलू पर जब नजर डालेंगे, इससे पहले मौलाए कायनात को आज खुदा ने एक ऐसा पोता दिया है कि हिजरी सन 38 यानी 38 हिजरी या 15 जमादी उला है या 5 शाबान है, कौन सी रिवायत मोतबर है उस पर मुझे कोई बहस नहीं है। बहरहाल चाहे 5 शाबान हो चाहे 15 जमादी उला हो, ये दोनों में से कोई भी तारीख हो, लेकिन हिजरी सन पर कोई रावी का इख्तिलाफ नहीं है। 38 हिजरी 38 हिजरी अमीरुल मोमिनीन को खुदा ने एक ऐसा पोता दिया जिसका नाम हुक्म परवरदिगार से अली रखा गया, और ये वो मौला का कायनात का पोता है कि जिसका नाम अगर अली रखा गया तो परवरदिगार आलम ने 12 इमामों में 4 अली को वो बुलंद मर्तबा दिया है, अपने नामों से इनको नाम अता किया। वरना आप देखिए रसूल अल्लाह क्या कहते हैं, रसूल अल्लाह कहते हैं कि अव्वलोना मोहम्मद व औसतोना मोहम्मद व आखिरोना मोहम्मद व कुल्लोना मोहम्मद, हमारा पहला भी मोहम्मद है, बीच वाले भी मोहम्मद है, आखिर भी मोहम्मद है, हम कुल के कुल मोहम्मद है। लेकिन नामे अली का मिल जाना एक बहुत बड़ी फजीलत है, इसलिए कि 12 इमामों में खुदा ने 4 इमामों को अली नाम दिया है। लौहे महफूज में इनका नाम महफूज हो चुका था, हुक्मे परवरदिगार से इनका नाम अली रखा गया। पहले अली देखे तो हमारे मौलाए कायनात पहले इमाम अली है, दूसरे अली हमारे चौथे इमाम है, तीसरे अली हमारे आठवें इमाम इमाम अली रजा है, और चौथे अली हमारे दसवें इमाम इमाम अली नकी है। मेरी अजीज उमर बहने, जब हम इमाम की जिंदगी के बारे में देखेंगे, 38 यानी 38 हिजरी अभी अमीरुल मोमिनीन जिंदा थे, मौला जिंदा थे। एक होता है कि बाप मर जाए, बाप के बाद दादा के नाम पर बेटा जो है वो अपने बच्चे का नाम रख ले, मौलाए कायनात तो अभी जिंदा है। 38 हिजरी यानी 38 49 और 40 यानी कि 3 साल जो है वो चौथे इमाम ने अपने दादा अमीरुल मोमिनीन के जेरे साया जिंदगी गुजारी है। अभी मौलाए कायनात जिंदा है और इमाम हुसैन ने अपने बेटे का नाम अली रख दिया, और ये अली रखने की वजह क्या है, नामे अली की तासीर क्या है हम क्या जाने। बच्चे पैदा होते, पैदा होने से पहले हम नए नए नाम तलाश करना शुरू कर देते, लेकिन इमाम क्या कहते, नामे पंजेतन से बढ़ के बरकत वाले और कोई नाम नहीं है। हत्ता के इब्ने जियाद के दरबार में जब मेरे मौला सैयद सज्जाद के बारे में इब्ने जियाद ने सवाल पूछा था, लानतुल्ला ने पूछा कि ये कैदी कौन है, मेरे चौथे इमाम ने कहा मैं अली इब्नुल हुसैन हूँ, कहा अली इब्नुल हुसैन को तो हमने करबला में शहीद कर दिया। एक मरतबा मेरे चौथे इमाम ने कहा वो मेरा दूसरा भाई अली अकबर था, मेरा नाम भी अली इब्नुल हुसैन है। अगर खुदा मेरे बाबा को 70 बेटे देता तो हर बेटे का नाम मेरे बाबा अली रख दे, अगर 70 बेटियां खुदा देता तो हर बेटी का नाम मेरे बाबा जो है वो फातिमा रख दे। आप देखिए लफ्ज़े फातिमा और नामे फातिमा तासीर कितनी ज्यादा है, नामे अली की तासीर कितनी ज्यादा है। इसीलिए ताकीद की गई है कि पंजतन के नामों पर अपने बच्चों के नाम रखे जाए। आइए मेरी अजीज माँ बहने, इसकी बहस में डिटेल में जाने का वक्त नहीं है, असल में हमारे ये वो चौथे इमाम है कि जैसे ही हिजरी सन 38 या 15 जमादी लूला या 5 शाबान हमारे चौथे इमाम की विलादत हुई, तो आका सैयद शोहबा ने जनाबे शहरमानों के जरिए से जिस बेटे की विलादत हुई है बच्चे को अपनी गोद में लिया, और बच्चे को अपनी गोद में लेके ये वो बेटा है कि जो बेटा इमामत के निशानी है, जो हुज्जत खुदा बनने वाला है, और आका सैयद शोहदा ने बच्चे को अपने गोद में लेके कहा कि इस
बच्चे का नाम मैंने हुक्म परवरदिगार से अली रखा। और आप देखिए, जब दुनिया में किसी बच्चे की विलादत होती है तो क्या होता है, मुबारकबाद देने के लिए सब जाते तो सबसे पहला क्या सवाल पूछते हैं, कहते बताओ इस बच्चे का नाम क्या रखा है। जैसे ही मदीने वालों ने सवाल पूछा बच्चे का नाम क्या रखा है, मौला की जबान पे आया कि बच्चे का नाम अली रखा है, बच्चे का नाम अली रखा है, पूरे हुजरे में अली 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 की सदाएं बुलंद है। तो मेरी अजीज माँ बहने, मौला ने इस बच्चे का नाम अली रखा और इसीलिए अली रखा, बाप की जिंदगी में पोते का नाम अली रखा गया है, दादा की जिंदगी में पोते का नाम अली, बाप मौजूद है फिर भी अपने बेटे का नाम अली। वजह ये है, हुसैन यही चाहते हैं हर जगह पे नामे अली का चर्चा हो, हमेशा रहती दुनिया तक मौलाए कायनात का नाम बाकी रहे। और मेरी अजीज माँ बहने, यही हमारे चौथे इमाम है कि जिनकी अगर जिंदगी को देखा जाए तो हमारे और आपके चौथे इमाम एक ऐसे इमाम है कि जिनकी जिंदगी में ज्यादातर हमने यही सुना कि बीमार है करबला। मौला करबला में बीमार थे, मौला सैयद साजदीन कैदी इमाम, बीमार इमाम। लेकिन अगर आप इमाम की तारीख उठा के देखें, ये वो हमारे चौथे इमाम है जिनकी जिंदगी में ऐसे ऐसे मोजिजात नजर आते हैं, ऐसी ऐसी करामात नजर आती है। ये एक अलग चीज है कि हर इमाम को जमाने के एतबार से कुछ चीजें इनकी जिंदगी की ज्यादा जाहिर हुई। जैसे कि अगर आप देखें तो चौथे इमाम जैनुल आबेदीन, इबादतें इनकी इतनी ज्यादा जाहिर हुई, जमाने के एतबार से कोई जैनुल आबेदीन बन गया, किसी को इल्म का इजहार करने का इतना मौका मिला कि इन्हें जमाने ने बाकिर कह दिया, किसी की सदाकत इतनी ज्यादा सामने आई कि इनको सादिक नाम से याद किया गया, किसी का गुस्सा पीना इतना मशहूर हो गया कि इसे काजिम कह दिया गया, किसी की रजा इतनी सामने आई कि उसे अली रजा के नाम से याद किया गया, किसी का तकवा इस हद तक लोगों में मशहूर हो गया कि इसे तकी का टाइटल दे दिया गया, किसी की नकावत इतनी मशहूर हो गई कि इसे नकी के नाम से याद किया गया। वरना आप देखें तो हर इमाम जोहद और तकवा की बुलंदी पर थे, हर इमाम इबादत की बुलंदी पर थे, हर इमाम सदाकत की बुलंदी पर थे। जमाने के एतबार से हर इमाम अपने तरीके से जमाने के आम लोगों से सबसे ज्यादा आगे थे। इसी को तो इमाम कहते हैं ना, इमाम उसे नहीं कहते जो एक फील्ड में माहिर हो, दुनिया के तमाम फील्ड में इमाम जो है वो सबसे ज्यादा माहिर होते हैं, चाहे वो इबादत का फील्ड हो, चाहे वो सखावत हो, चाहे वो शुजात हो, चाहे इमाम का करम हो। ये एक अलग बात है कि जमाने के एतबार से कुछ इमामों को ये बताने का ज्यादा मौका मिल गया। तो हमारे चौथे इमाम की जिंदगी का कौन सा ऐसा पहलू हमारे सामने आया, उस पहलू की तरफ जाने से पहले सही फैज सज्जादिया चौथे इमाम की वो दुआओं की किताब है जो बेहतरीन दुआओं की किताब के बादे वादे करबला। हमारे चौथे इमाम ने दुआओं के जरिए से लोगों की तबलीग का काम अंजाम दिया, दुआओं के जरिए से इमाम ने इस मिशन को आगे बढ़ाया, और इस दुआओं के जरिए से लोगों की इस्लाह करना इमाम ने चाही। ये असल में दुआओं के साथ साथ इस्लाह करने वाली किताब भी है। इमाम इसमें खुदा से क्या मांगते हैं, अजीजों देखिए, सूरह दहर 76 नंबर का सूरह, परवरदिगार आलम पैदाइश का मकसद क्या बता रहा है। सूरह दहर की इब्तदाई आयत में कहता है हल अताल इंसान हिन मिन दहर लम यकुन शयम मस्कुरा इन्ना खलकना इंसान मिन नुतफतिन अमशाज नबतली है। ए इंसान, क्या एक ऐसा वक्त नहीं था कि जब तू कोई ऐसी चीज नहीं था कि अपना जिक्र कर सके। इन्ना खलकना इंसान मिन नुतफतिन अमशाज, हमने तुझे नुतफे से खल किया, नबतली है ताकि तुझे आजमाए। ये आजमाइश की मंजिल है, हर इंसान इम्तिहान की मंजिलों से गुजर रहा है। बाज वक्त इंसान बड़ा जल्दबाज है। देखिए, इमाम की दुआ के जरिए से हमारी इसलाह मुझे और आपको कैसे करनी है। कुछ परेशानियां ऐसी आती ना, हम डर जाते, थक जाते हैं,
परेशानियां बर्दाश्त, तकलीफें बर्दाश्त करते करते आखिर में क्या कहते, बस परवरदिगार अब इम्तिहान को खत्म कर दे, अब ये परेशानी को दूर कर दे, अब मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि अब मैं इम्तिहान दे सकूं। जबकि कुरान क्या कहता है, कुरान कहता है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, जिस नफ्स में जितनी ताकत है खुदा उतनी उस पर जहमतें डालता है, खुदा उतना ही उसे इम्तिहान में मुब्तला करता है। जो इम्तिहान दे रहे कैपेसिटी है तभी खुदा मेरा इम्तिहान ले रहा है। अब इम्तिहान से क्या बचने की दुआ नहीं करनी चाहिए, क्या नहीं करनी चाहिए? हम और आप कहते परवरदिगार बस अब ये इम्तिहान खत्म कर दे। अब आइए चौथे इमाम, इमाम कैसे दुआ करते, इमाम कहते परवरदिगारा अगर ये मुसीबत खत्म हो जाए, ये जो मुसीबत मुझ पर आई है महबूद, अगर ये मुसीबत मुझसे दूर हो जाए लेकिन इस मुसीबत के बदले तू आखिरत की कोई मुसीबत मुझ पर डालने वाला है तो ये मुसीबत हरगिज मैं दूर कराना नहीं चाहता। देखिए कितना बड़ा सौदा है कि इंसान दुनिया को मद्देनजर रखता है। चौथे इमाम क्या बता रहे, इमाम कहते महबूब ये मुसीबत तो दूर हो जाए लेकिन आखिरत का कोई वबाल मेरे जिम्मे बाकी न रहे, यानी असल जिंदगी आखिरत की जिंदगी है। मेरी अजीज माँ बहने ये 60 साल की जिंदगी, ये 70 साल की जिंदगी, ये 80 साल की जिंदगी, ये बहुत छोटी सी जिंदगी है, नव तली है। खुदा आजमाएगा मुझे और आपको, इस आजमाइश में मेरी जिम्मेदारी क्या है, इस आजमाइश में हमारी जिम्मेदारी है कि खुदा का कुर्ब तलाश करे। परवरदिगारा ये जो इम्तिहान दे रहे हैं, पहली दुआ के माबूद तेरी जात से हमें दूर न करना, अपने से करीब रखना हमें, दूसरा ये कि आखिरत की मुसीबतों से हमें बचा लेना। दुनिया की मुसीबतें तो चंद दिनों की है, ये बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, वहां की मुसीबतों से छुटना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा इमाम बता रहे हैं, दुआ मांगने का सलीका सिखा रहे हैं कि परवरदिगारा ये मुसीबत दूर हो जाए लेकिन आखिरत का कोई वबाल मेरे जिम्मे बाकी न रहे। इस मुसीबत के बदले अगर आखिरत की बड़ी बला मेरे ऊपर आने वाली है तो परवरदिगारा मैं आखिरत की बला से तुझसे नजात चाहता हूँ। यानी इमाम बताना चाहते हैं हमारे चाहने वाले आखिरत को मद्देनजर रखते हैं, हमारे चाहने वाले हमेशा की जिंदगी को मद्देनजर रखते हैं, और यही हमारे चौथे इमाम है। अजीजों मैं तो एक तालिबे इल्म हूँ, मैं एक छोटी सी तालिबे इल्म हूँ, ये बीबी का करम है मुझे बीबी की खिदमत का मौका मिल जाए, वरना मेरा जहाँ तक मुताल्या है, मैंने जहाँ तक किताबों को पढ़ा है, जमाने के एतबार से सब इमामों की जिंदगी के अलग अलग पहलू लोगों के सामने आए, लेकिन मैंने जब चौथे इमाम की जिंदगी का मुताल्या किया तो मेरी नजरें ये कहती है, मैं ये कहती हूँ कि मौला की जिंदगी का जो सबसे ज्यादा पहलू जो नुमाया हुआ है हमारे आपके सामने वो चौथे इमाम का रहम है। बड़े रहम दिल थे, इसका मतलब ये नहीं कि और इमाम रहम दिल नहीं थे, और इमाम थे, लेकिन इस इमाम को ऐसा मौका मिला, रहम खुल के लोगों के सामने आया। कैसे रहम दिल थे हमारे रात के चौथे इमाम? अजीजो रिवायत ये कहती है कि मौला किसी की तकलीफ को देख नहीं सकते थे, ये इंतजार नहीं करते थे कि सामने वाला मुझसे शिकायत करे, मांगे तब मैं उसे अता करूं। वजह क्या है? देखिए इमाम की इबादत है, इमाम की सखावत है, इमाम की शुजात है, इमाम की जिंदगी के कई पहलू है, तमाम पहलुओं को मैंने छोड़ दिया है क्योंकि वक्त मेरे पास ज्यादा नहीं है, बस इमाम की जिंदगी का एक ही पहलू, इमाम का रहम, इमाम का करम। वजह यह है आप भी कुछ हाजतें लेके आए हैं, हम भी कुछ हाजतें लेके आए हैं, इस बज्म में जो हम इमाम से मांगने के लिए आए हैं, इमाम का करम, इमाम का रहम। इतने रहम दिल थे इमाम, हज्जाज इब्ने यूसुफ ने जब चौथे इमाम को कैद खाने में डाल दिया, कहते ये वो कैद खाना था जहां पे इमाम ने कैदी को देखा जो बड़ा गमगीन था, बहुत परेशान हाल था, बजाय इसके कि वो कैदी इमाम से बताता, इमाम ने सामने से उससे पूछा, भाई तू बड़ा परेशान है, मुझे लगता है एजाज़ इमामत इमाम को इल्म गैब से पता। इमाम ने कहा मुझे लगता है तुझे तेरे बीवी बच्चे याद आ रहे हैं। रोने लगा, कहता है हाँ मौला, एक अरसा हो गया, एक मुद्दत हो गई मैं अपने बीवी बच्चों से मुलाकात नहीं की है। इमाम ने कहा क्या नहीं चाहता मैं तुझे तेरे घर पहुंचाऊं? सामने से इमाम पूछ रहे हैं और इमाम ने कहा आंखों को बंद कर ले। उसने आंखों को बंद की,
इमाम ने काब आंखों को खोल, एजाज से इमाम उसके घर के दरवाजे पर उसको लेके पहुंचे है, जहां तेरे बीवी बच्चों से मुलाकात कर ले। जब बीवी बच्चों से मिल ले, मुलाकात से फारिग हो जा, जब तेरा दिल भर जाए, फिर तू पलट के आ जाना, मैं तुझे कैद खाने में लेके चला जाऊंगा। ये इमाम का रहम है। आप देखिए कितने रहम दिल। अगर आप देखें डॉक्टर अहमद बहिश्ती की किताब मिसाली ख्वातीन, ऐसी औरतें जिन्होंने इस्लाम के लिए कुछ किया है, न अपनी निजी जिंदगी के लिए सर्व किया अपने टाइम को, इस्लाम के लिए खिदमतों को जिन्होंने अंजाम दिया है, कई औरतों का जिक्र है, 100 से ज्यादा औरतें जिनका जिक्र डॉक्टर अहमद बहिश्ती ने अपनी किताब मिसाली ख्वातीन में किया है। इनमें बयान करते हैं मेरी अजीज मादर ने हब्बाबाई दालिबिया, ये कौन है हब्बाबाई दालिबिया? 8 इमामों का जमाना देखा इसने, जब इमाम जमाना का जहूर होगा इसे कब्र से उठाया जाएगा, रजअत का दौर इसे इमाम की खिदमत नसीब होगी, यही हब्बाबाई दालिबिया। बगैर मांगे अता करना और रहम दिली का मुजाहरा करना ये चौथे इमाम की आदत है, बगैर मांगे अता करना। हब्बाबाई दालिबिया बूढ़ी हो गई थी 113 साल की, जब चौथे इमाम के पास गई ना, इतनी जईफ थी, कमर झुक गई थी, बगैर मांगे इमाम ने कहा, हब्बाबा क्या नहीं चाहते तेरी जवानी को मैं वापस पलटा दूं? ए मौला, चौथे इमाम बगैर मांगे अता करना आपकी आदत है, शाम का कैद खाना, जब मेरा चौथा इमाम कैद खाने में था ना, एक शिकारी हिरनी को लेके जा रहा है, जब हिरनी को लेके जा रहा है ना, हिरनी ने घुटनों को टेक दिया, इंतहाई रहम दिल इंसान, तो इंसान जानवर को भी तड़पता इमाम न देख सके, इतने रहम दिल मेरे मौला। और शिकारी से पूछा था, इस हिरनी को क्यों पकड़ के लेके जा रहा है? कहा, बादशाह वक्त को इनाम दूंगा। इमाम ने पूछा, ये बादशाह तुझे क्या देगा? कहा, बादशाह मुझे तोहफे देगा, बादशाह मुझे कीमती हीरे मोती और जवाहरात देगा। इमाम ने कहा, अगर वो मैं तुझे दे दूं तो? जैसे कहा, वो मैं तुझे दे दूं तो क्या हुआ? शिकारी ने एक नजर सर से पैर तक डाली, पुराना फटा हुआ लिबास, हथकड़ी बेड़ी और टोक में गिरफ्तार, तू क्या मेरी मदद करेगा, तू क्या मुझे अता करेगा? दिल ही दिल में सोचता है ना, एक हकारत की नजर चौथे इमाम पर डाली। इमाम ने कहा, जाहिरी चीज को न देख, हमारे जाहिर को न देख, हम हालत इम्तिहान में है, ये जाहिरी हालात हमारे इम्तिहान की वजह से है, हम चाहे तो सोने मट्टी को सोना बना दे। ये कह के इमाम जमीन पे झुके, एक मुट्ठी खाक उठाई और शिकारी के दामन में डाली। शिकारी इस हिरनी को जाने दे, सुबह से अपने बच्चों से बिछड़ी है, इतना रहम दिल मेरा मौला। लेकिन हाय, जिस इमाम ने 20 साल जिस नाके पर सवारी करके हज किया, कभी उस सवारी के जानवर को इमाम ने एक कोड़ा नहीं मारा, लेकिन हाय, करबला से चौथा इमाम है जिसके पुष्ट पेट में कोड़े मारे।
देखो मैं आंसू, जख्म चाहे कितना गहरा हो भरने में कितने साल लगते हैं, ज्यादा से ज्यादा 5 साल 10 साल। मौला तेरी पुष्ट पे 35 साल के ظہور میں تعجیل فرما، امام کے ظہور میں سہل آسانی فرما. معبود تجھے واسطہ مولا زین العابدین کی آج کے دن جو ولادت ہے، ولادت کا واسطہ اس نو مولود کا واسطہ جو آج مولا حسین کو خدا نے عطا کیا ہے. پروردگارا ہم دامنوں کو پھیلا کے، اپنے ہاتھوں کو پھیلا کے تیری بارگاہ میں بھیک مانگنے کے لیے آئے ہیں. خود تو نے کہا ہے اے میرے بندے، جب کوئی مانگے تو اسے خالی نہ پھیرو. معبود آج ہم تجھ سے مانگنے کے لیے آئے ہیں. تو نے کہا ہے مانگو تو بغیر وسیلے کے نہ مانگنا، آج ہم تجھ سے وسیلہ لے کے مانگ رہے ہیں. تجھے واسطہ دیتے ہیں مولا سجاد کا، پروردگارا مولا سجاد کی ولادت کا واسطہ، ولادت کے دن کا صدقہ حاضرین محفل خصوصاً بانی محفل، پروردگارا ان کے دامنوں کو گوہروں سے چھلکا دے. جو جو پریشان حال مولا کی اس بزم میں آ کے بیٹھے ہیں، کوئی رزق کی پریشانی میں ہے، کوئی اولاد کی پریشانی میں ہے، کوئی زیارت پہ جانے کے فراق میں ہے، جو جو پریشان ہے، اے مولا امام زین العابدین آپ کی سخاوت اور کرم کا واسطہ مولا، جو جو پریشان حال اس بزم میں آ کے بیٹھا، اس بزم سے اٹھنے سے پہلے ہماری تمام پریشانیوں کو دور کر دیجئے. پروردگارا تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا، بے حق تو بیمار مدینہ، بے حق کے بیمار کربلا، جو جو بیمار ہے خصوصاً جن بیماروں کی التماس ہے، جو جسمانی اور روحانی بیماریوں میں مبتلا ہے، پروردگارا تمام بیماروں کو شفا کاملہ راج لائنا فرما. معبود جب امام کا ظہور و امام کی خدمت اور نصرت ہمیں نصیب فرما، تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. معبود ہمارے مرحوم والدین کی مغفرت فرما، انہیں برزخ میں بی بی زہرا کا قرب نصیب فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. پروردگارا انہیں برزخ میں کربلا کی بار بار زیارت نصیب فرما. تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا، ہماری تربیت میں، ہماری پرورش میں ہمارے والدین نے جو جو زحمتیں برداشت کیے، معبود انہیں دنیا میں، برزخ میں، محشر میں اور جنت میں ان زحمتوں کے بدلے بلند ترین مقام نصیب فرما. محمد اور آل محمد کے صدقے میں معبود تمام مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع. 5 مرتبہ بابا سے بلند امیو جی بول کی التماس ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
يجيبُ المُضطرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّن يُجِيبُ المُضطرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّن يُجِيبُ المُضطرَّ إِذَا